बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल parrotsstreet। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ दुनिया में सबसे ज़्यादा बातें करने वाले तोते कौन से हैं। तो अपने टॉपिक की तरफ जाने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं। तो सबसे ज़्यादा जो बातें करते हैं तोते, उनमें सबसे पहले नंबर पर आ जाते हैं अमेज़न पैरट्स। ये अपनी तकरीरी अहलियत की वजह से बहुत मशहूर हैं। इसकी बहुत सी नस्लें हैं और वो नस्लें आपके सामने दी गई हैं। येलो नेप्ड, येलो क्राउन और मैजिकन रेड हेडेड, ये तमाम उनकी नस्लें हैं। इसके अलावा भी इनकी नस्लें हैं 6, जिनमें से ये 3 आपको मैंने दिखाई हैं और बाकी 3 ये हैं डबल येलो हेडेड मैली और ब्लू फॉल्टेंट। ये तमाम इकसाम बोलने की सलाहियत रखती हैं। जैसा कि आपको पता है ये सबसे ज़्यादा बोलने वाले तोते हैं, तो इनकी तमाम नस्लें बोलने की सलाहियत रखती हैं। और अब मैं आपको बताता हूँ इनका साइज 13 से 17 इंच के दरमियान होता है। ये तोते ना सिर्फ बोलने की सलाहियत से मशहूर हैं, बल्कि ये खूबसूरत भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो दूसरे नंबर पे हमारे पास आ जाता है अफ्रीकन ग्रे पैरट्स। इसकी 2 ही नस्लें हैं जो इंतहाई ज़हीन होने की वजह से मशहूर हैं, एक कांगो और दूसरी टिमना। ये खूबसूरत परिंदे इंतहाई चर्चे वाले पालतू जानवरों में से एक हैं और अल्फाज की ज़ुबान देखने में हैरत अंगेज सलाहियत रखते हैं। कुछ अफ्रीकी ग्रे 1500 से ज़ायद अल्फाज याद रख सकते हैं। अगर आपको ऐसा पालतू जानवर चाहिए जो आपका पसंदीदा गाना आपके साथ गाए, तो अफ्रीकी ग्रे आपका अच्छा इंतखाब है। अफ्रीकी ग्रे का साइज 11 से 13 इंच के दरमियान होता है और आम तौर पर अपार्टमेंट में रखने के लिए मौजू होते हैं। तीसरे नंबर पे हमारे पास आ जाते हैं पैराकेट्स। ये पालतू जानवर बहुत मशहूर हैं और इनकी वजह देना मुश्किल नहीं। ये रंगीन परिंदे छोटे से दरमियाने दर्जे के होते हैं। जिंदा दिल और प्यारे पैराकेट्स में तकरीर की बेहतरीन सलाहियत होती है। याद रखें कि इनफरादी परिंदों के साथ तकरीर की सलाहियत मुख्तलिफ होती है। इस बात की कोई जमानत नहीं कि इनफरादी परिंदा कभी बात करेगा। और ये अहम बात भी आप जहन में रखें कि बहुत सारे तोते 50 साल तक जिंदा रह सकते हैं। अगर आप तोतों की लड़ाई से परेशान हैं तो इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर एक वीडियो मौजूद है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इसे वहां से देख सकते हैं।